हेलो गाइस। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो है खांसी के नुस्खे की। असल में बहुत से लोग कंप्लेन करते हैं कि उनकी खांसी तरह तरह के कफ सिरप्स के बाद भी नहीं जा रही है, बट आज हम जो बात करेंगे वो है आयुर्वेदिक शीतोपलादी चूर्ण और इसे कैसे यूज़ में लेना है। ये इसमें इंग्रेडिएंट्स पूरे दिखा रखे हैं, आप पढ़ सकते हैं, और डोजेज भी लिख रखे हैं। 1/4 टू हाफ टी स्पून। तो चलिए हम इसे आज बनाते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने आधा चम्मच करीब शीतोपलादी चूर्ण लिया है, और इसके अंदर जो यूज़ करना है हमें वो है शहद। क्योंकि जो हनी है वो आपके गले को सूदिंग करेगा। तो जो मैंने यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ वो है पतंजलि का हनी। काफ़ी अच्छा है क्वालिटी वाइज भी। तो चलिए, जैसा कि हमने आधा चम्मच ये मिलाया, तो इसी के अंदर हनी भी हमें उसी क्वांटिटी का मिलाना है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने लगभग आधा चम्मच हनी भी मिला दिया है। इसके अंदर एक चीज़ लिख रखी है, आप देखेंगे नीचे, हनी का जमना उसका स्वाभाविक गुण है। एक्चुअली सर्दियों में ये कई बार जम जाता है, हम इसे सोचते हैं कि इम्प्योर है, बट ऐसा नहीं है। ये हनी जमेगा ही जमेगा। वो नेचुरल है तो जमेगा, आर्टिफिशियल है तो हो सकता है ना जमे, इसलिए ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसे मिलाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसे मिला दिया है। और ये जो आयुर्वेदिक औषधि है ये 100% आपकी खांसी को ठीक करेगी ही करेगी, चाहे कोई कफ सिरप करे या ना करे। थैंक यू।